वेलकम माय यूट्यूब चैनल। आज हमारे पास आई है BMW X4। इसके अंदर प्रॉब्लम है इसके सस्पेंशन की। इसके राइट साइड से बहुत तेज सस्पेंशन के यहाँ से नॉइस आ रही है। तो क्या है प्रॉब्लम दिखाता हूँ मैं आपको। यहाँ ऊपर किससे आप देखें तो ये इसका शॉकर माउंट लगा हुआ है और यहाँ से देखें आप ये टूट गया है। ये कुछ टुकड़े पड़े हुए इसके माउंट के। एक और है इसके अंदर, ये देखें आप, ये दोनों टुकड़े इसके। और नीचे की तरफ से दिखाता हूँ मैं आपको कि देखें पूरा ही शॉकर तिरछा हो गया है, ऊपर से टूट गया माउंट। तो ये नीचे से बोल्ट निकल गया बाहर, तो ये पूरा ही तिरछा हो गया है। अगर अंदर से मैं आपको दिखा पाऊँ तो देखें आप, ये पूरा ही अलग हो गया है यहाँ से। तो इसका माउंट हमें रिप्लेस करना पड़ेगा तो प्रॉब्लम इसकी सॉल्व हो जाएगी। और एक और प्रॉब्लम इसके अंदर ये है कि ये जो शॉकर डैमेज हुआ है, ये इसके इलेक्ट्रॉनिक जो इसका फीचर है वो काम नहीं कर रहा, जिसकी वजह से ये शॉकर डैमेज हो चुका है। जो इसको सॉफ्ट और हार्ड करता है वो वाला फीचर्स काम नहीं कर रहा है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई प्रॉब्लम के साथ। चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करें।